राजधानी नकली कफ सिरप जबत घटना रही अंतरराज्य लिंक आरंभ होईछि खोलताड़। ओडिशा को किए आणुला कौन पर यार व्यवहार होता ए सबुर गूढ़ रहस्य जानिबा पई गठन है स्पेशल टीम। भरतपुर थाना पक्षरु मंचेश्वर एमएस फार्मा उपरे चढ़ाऊ कर बेले यार मुख्य प्रवीण दास क्यों आड़े फेरार हो जाइछंती। सेपटे गिरफ दुई अभियुक्तों बयान अनुଯାयी अहमदाबाद आसुथिबा सिरप राज्यर विभिन्न जिला को चालाण होता। बलांगीर गत मासरे जबत 40 लाख टंकार समान ब्रांडर कफ सिरप जबत होता। एणु आवश्यक स्थले यार मैन्युफैक्चर लोकेशन अहमदाबाद खूब शीघ्र गस्त कर कमिशनरेट पुलिस। सेपटे स्वास्थ्य विभाग पक्षर ड्रग्स इंस्पेक्टर भरतपुर थाना पहुंची कफ सिरपर सैंपल संग्रह कर लैबोरेटरी को पठाई। खूब शीघ्र संपृक्त फार्मा कंपनी प्रोपाइटर लाइसेंस रद्द कर निशार कबलित होगापी युवपीढ़ी बिना प्रेस्क्रिप्शन रे औषध दुकान कफ सिरप किणुंट। बेआईन भाव किसी असामाजिक कफ सिरप रे N10 भली मारात्मक बटिका पकाउछंती। एणु एमानंकु धरिबा सहित आगामी दिन में राजधानी संदिग्ध मेडिसिन स्टोर रे चढ़ाऊ हेबो बोली कहिसंती ड्रग्स इंस्पेक्टर। सस्ता जोगु मद और ब्राउन सुगर विकल्प साजिश कफ सिरप। एणु यार मास्टरमाइंड को धरा नगले जीवन नाशक कारबार रे रोक लगी पारंता बोली विशेषज्ञ कहिसंती। आमर पेट्रोलिंग करथुवा बेले खबर पाइले आमर पेट्रोलिंग ऑफिसर माने खबर पाइले जे बरमुंडा बस स्टैंड रे गोटे ऑटो रे किछि अपमिश्रित जोटा कफ सिरप एस्कफ तार नाटा कफ सिरप ना दैछन्ती एस्कफ सेटा गोटे लोड होउची गोटे ऑटो रे एवं सेटा नयागढ़ वार्ड को ट्रांसफर होबो बोली के खबर मिले। तो तुरंत आमर भरतपुर आईआईसी निर्देश क्रमे आमर ऑफिसर माने से जगह को जाए से ऑटोटा को अप्रहेंड करथिले एवं ऑटो रे दुई जन युवक थिले जो मानकर बयस एमती 20-25 भितर से दुई जन युवक थिले एवं से ऑटो रे प्राय 10 पेटी ए जो एस्कफ सिरप कफ सिरप गुड़ाक थिला। ये जो 30 तारीख रे से हमरो बरमुंडा बस स्टैंड रु 1620 बॉक्स 2420 बॉक्स कफ सिरप बॉक्स सीज कराइतला पुलिस द्वारा भरतपुर पुलिस आउ से आफ्टर इन्वेस्टिगेशन जना पड़ा कि रसुलगढ़ गोटे फार्म से हूँ फार्मा एमएस फार्मा केयर इंडिया तार प्रोपाइटर प्रवीण कुमार दास। तो तांकोटू से जो कोडिन कफ सिरपटा आसिक से नयागढ़ सप्लाई बरमुंडा बस स्टैंड आसला तो ताकू धराई सीज कराई आ दी जन को अरेस्ट कराई। अधिक सूचना आम भुवनेश्वर रिपोर्टर स्निग्धा चंदन दास जोड़ी होती बर्तमान फोन लाइन रे। स्निग्ध अपमिश्रित कफ सिरप क्योंठू आसुला किए ओडिशा को आणुला ए बाबद रे खोलताड़ जारी रही एवं यह मामलार पूरा मूल को जीवाई तनाघना जारी रखी कमिशनरेट पुलिस। स्निग्ध निश्चित भाव में सुनीता आप जानी गत काली जो भाव में बरमुंडा बस स्टाण्ड रु विपुल परिमाण जो कफ सिरप जबत कराइला से घटना रे पुलिस एवं एक्शन मोड को आसी। आज मंजेश्वर जो एमएस फार्मा जो रही से फार्मा रे चढ़ऊ करा जाइतला एवं सेठर जो रही एमएस फार्मार जो प्रोपाइटर अच्छा से फेरार अच्छा तांकू धरिया पाई मध्य विभिन्न जगह चढ़ऊ जारी रखा जाए। गत काली आप जानी यही घटना को लेकिन दुई जन को गिरफ्त कराइतला विपुल परिमाण कफ सिरप जबत कराइतला गोटे ऑटो जबत करा जाइतला। तेबे यही कफ सिरप गुड़िक भुवनेश्वर को केमिति आसला ओडिशा रे केउ केउ जिला मानकर एमाने एही कफ सिरप को चालान करिसंती बेआईन भाव में ता सहित भुवनेश्वर रे केउ केउ दुकान मेडिसिन दुकान रे सब चोरा चालान होती ये सब दिग को लेकिन भरतपुर थाना पुलिस एक स्वतंत्र टीम गठन करा जायछि। जो टीम गोटे टीम जे कि अहमदाबाद अर्थात जो कफ सिरप गुड़िक आसीला जो मैन्युफैक्चरिंग होती से अहमदाबाद को गोटे टीम जीवो एवं आउ गोटे टीम जे अभियुक्त को धरिबा पई एवं भुवनेश्वर केउ केउ जगह बेआईन कफ सिरप सब चालान करा जायछि से गुड़िक जांच करिया पई। किंतु यार भितर जो स्वास्थ्य विभाग पक्ष ड्रग्स कंट्रोल बोर्ड जे इंस्पेक्टर रही से आज भरतपुर थाना को जाइए सैंपल कलेक्ट करते परवर्ती समय पठा जाए नमूना पठा जाइए। तेरे जो कफ सिरप गुड़े आप जानते जे कि बेआईन भाव में बलांगीर किसी जबत करा जाइतला। तेबे जहाँ आज एसीबी सूचना दूसरे हुए तो सियाडे सब धरपड़ बा सियाडे सब चढ़ऊ होतुबारु अभियुक्त माने एई भुवनेश्वर को आणुवा कथा जहाँ जो दुई जन अभियुक्त धराई से पचरा उचरा बेले यही कथा सामना को आसी। निश्चित भाव में सबुठ बड़ कथा है भुवनेश्वर रु कफ सिरप गुड़िक केउ केउ जिला
ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଯାଇଛି କେଉଁଠି କେଉଁଠି ସବୁ ଚୋରାଚାଲାଣ ହେଇଛି ଏବଂ ଏଇ ଘଟଣାର ଚେର କେତେ ଯାଏ ଲମ୍ବିଛି ଏ ସବୁ ଦିଗକୁ ନେଇକି ସିଂହ କହିଲେ କୁଆଡକୁ ଏସବୁ ପଠା ଯାଉଛି କିଏ କିଏ ଏଥିରେ ସମ୍ପୃକ୍ତ ଅଛନ୍ତି ଏସବୁ ବାବଦରେ ଖୋଳତାଡ଼ ଜାରି ରହିଛି। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ସ୍ନିଗ୍ଧ ଚନ୍ଦନ ଦାସ ଆମ ଭୁବନେଶ୍ୱର ରିପୋର୍ଟର ଯୋଡ଼ି ହୋଇଥିଲେ ଫୋନ୍ ଲାଇନରେ ବିସ୍ତୃତ ଭାବେ ସୂଚନା ଦେଉଥିଲେ।